हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं हूँ, खैर नाम भी क्या रखा है छोड़े ना। अभी मैंने एक कॉफ़ी मंगाई थी, इसके बारे में थोड़ी देर बाद बात करते हैं। पहले आज जो हम रिव्यू करने वाले हैं वो है, या फिर दिस इज़ फर्स्ट इंप्रेशन अनबॉक्सिंग। ये है एक मल्टी पोर्ट जो कि पोर्ट्रॉनिक्स कंपनी से आता है। दिस इज़ टाइप सी, दैट मीन्स फ्रॉम टाइप सी टू टाइप ए, दैट इज़ 2.0। ये टाइप सी है, टाइप सी से आपको 2.0 सपोर्ट करेगा। मतलब ये टाइप सी इधर 2.0 और एक इधर 3.0, ये देख सकते हैं आप। तो लेट्स टॉक अबाउट इट। ये पोर्ट्रॉनिक्स ब्रांड का है। आपको जो लुक है वो बहुत ही एलिगेंट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे लुक वाइज आप देखोगे कि बहुत ही आपको अच्छा सुंदर सी फिनिशिंग मिलेगी। ऑफ कोर्स ये प्लास्टिक है, कोई मेटल नहीं है, बट स्टिल दिस इज़ नॉट द हार्ड प्लास्टिक, बट येस दिस इज़ गुड फिनिशिंग। आपको कि हाँ फिनिशिंग के साथ अच्छा है, आपको आप यूज़ करोगे तो आपको प्रीमियम लुक देगा। सेकंड, ये टाइप सी टू टाइप 2.0 USB के साथ आता है, और एक पोर्ट यहाँ पे आता है जो कि ब्लू रंग का है 3.0। इसका प्राइस यहाँ पे जो मेंशन किया गया है वो है 799, बट एक्चुअली ये आपको मिल जाएगा मार्केट में बिटवीन 200 to 300, और कभी कभी डील में अगर आप देखोगे तो 200 के अंदर भी आपको ये मिल सकता है। ये इसका एक वेरिएंट आता है टाइप ए टू टाइप 2.0, मतलब सेम टू सेम, जिसमें आप टाइप सी का भी लगा सकते हो। इसकी एक वर्जन वो भी आता है, वो भी मैं आपको रिसेंटली रिव्यू करूँगा तो आप देख पाओगे। एंड अगर आप चाहते हो कि विद इन 200 में ये आपको मिले तो मैं एक लिंक आपको दे देता हूँ। आप एक ऐप है पॉप, जो कि एक पेमेंट ऐप है, UPI बेसिकली, लेकिन वहाँ पे ये सब डील्स आपको रोज़ शाम के 6 बजे ड्रॉप में आपको मिल जाएगी। तो लेट्स सी इसको आप कैसे यूज़ कर सकते हो। बाय द वे एक चीज़ मैं बीच में आपको बताना चाहता हूँ कि ब्लू टोकाई की कॉफ़ी अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर करते हो तो प्लीज़ मत करना, क्योंकि आते आते ठंडी हो जाती है और फिर मज़ा बिल्कुल भी नहीं आता है। तो मैं तो इसका करने वाला हूँ कंप्लेन। तो मीनवाइल मैं इसको आपको ये लैपटॉप में लगा के दिखाता हूँ कि ये कैसा। लैपटॉप में मैंने अभी इसको मोबाइल में चेक नहीं किया है, अगर मैं चेक करूँगा तो डेफिनेटली वो भी मैं आपको मेंशन कर दूँगा कि मोबाइल पे कैसा इसका रिव्यू रहेगा, कैसा आप यूज़ कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। तो वो मैं आपको कुछ दिन के बाद जब इसकी वीडियो बनाऊँगा कि आफ्टर रियल लाइफ यूजिंग व्हाट इज़ माई ओपिनियन, व्हाट इज़ माई पॉइंट ऑफ व्यू इन इट। ओके, तो तब तक के लिए मैं अभी एक सिप लेता हूँ फटाफट। ये मेरा लैपटॉप है, यहाँ पे आप देख सकोगे टाइप सी का पोर्ट यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, दो छोटे छोटे, जो कि चार्जिंग पोर्ट भी हैं। तो मैं इसको यहाँ पे एक बार लगा के देखता हूँ कि ये काम करता है कि नहीं। होपफुली ये काम करेगा। ओके, ये देखो काफ़ी सुंदर सा ये यहाँ पे अटैच हो गया, और साथ में मेरे लैपटॉप में डिडिंग वाली साउंड भी आई, दैट मीन्स समथिंग इज अटैच। तो आप इसको ऐसे और ऐसे दोनों तरीके से आई बिलीव लगा सकते हो। देखो आगे डिडिंग डिडिंग। तो मैं इस पर अभी फ़िलहाल एक काम करता हूँ। मेरे पास एक माउस है, और जो कि मैंने अभी निकाला है वायरलेस माउस से। मैं इसको यहाँ पे लगा के देखता हूँ कि इस पर काम कैसा करता है। जस्ट अ सेकंड गाइस, लग जा मेरे भाई, व्हाट हैपेंड। एक काम करता हूँ, पहले इसको खोल लेता हूँ। ओह काफ़ी स्टेडी। ओह भाई साहब, इतना हार्ड कि ये कभी दम लगाना पड़ रहा है मुझे। आई हैव टू एक्चुअली फोर्स माई सेल्फ कि ओपन हो जाए ढंग से। यहाँ भी लगा सकते हो और यहाँ भी लगा सकते हो। बहुत ही टाइट फिट, मतलब इसकी फिटिंग होती है यहाँ पे, जो कि मैं बोलूँगा कि अच्छी बात है, और कभी कभी नहीं भी, लेकिन डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन। इसको यहाँ पे लगाता हूँ, और मैं लगा रहा हूँ इसको यहाँ। और ये मेरा माउस है, मैं इसको फटाफट ऑन करता हूँ। यार इसका कवर जो है ना गुम हो गया, मिलने का। रिस्पॉन्स इज़ गुड। कोई आप इस प्राइस में इससे बेहतर रिस्पॉन्स आप बिलीव आप नहीं मिलेगा आपको इस प्राइस रेंज में। तो एवरीथिंग इज़ फाइन, सब कुछ ठीक है। मैं बस एक काम करूँगा कि कुछ टाइम के बाद मैं इसका एक आपको अलग से रिव्यू डाल दूँगा कि आफ्टर यूजिंग इस पर रिव्यू कैसा रहा।
ठीक है, तब तक के लिए आप रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अब और ऐसे अपकमिंग वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। एंड यहाँ पे बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू आपको मिलेगा, कोई बायस रिव्यू नहीं मिलेगा, क्योंकि मुझे कोई पे नहीं कर रहा है। इनफैक्ट अगर पे करेगा भी स्टिल, चूँकि दिस इज़ माई फर्स्ट वीडियो, तो मैं अभी डे 1 से आपको बताता हूँ कि कोई अगर मुझे पेड प्रमोशन के लिए पूछता भी है तो मैं बिल्कुल उसमें भी ऑनेस्टी के साथ ही आपकी हेल्प करूँगा और ये वीडियोस यहाँ पे जनरेट करके आपको पोस्ट करूँगा। थैंक यू सो मच फॉर टाइम, हैव अ ग्रेट डे, बाय बाय।